लोग देख सकते हो, ये अमेज़ोन से लिया हुआ एक प्रोडक्ट। ये आज ही डिलीवरी हुआ मेरे पास। ये मैं गेट इंडियन सेल में लिया हूँ। चलिए इसको देखते हैं ओपन करके कैसे होता है ये प्रोडक्ट। बट ये प्रोडक्ट मैं पहले से काट करके देखा इसके अंदर है कि नहीं। बट प्रोडक्ट अभी तक सील पैकेजिंग है। इसके अंदर एक इनवॉइस है। चलिए इसको देखते हैं। आप लोग देख सकते हो, ये मैं लिया हूँ 199 रुपीज़ में। इसके साइड में रखते हैं। ये है बोट कंपनी का एक प्रोडक्ट। देख सकते हो कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है। इसका लेंथ कितना है ये देख सकते हो, 5 फीट। एल्यूमिनियम एलॉय कवर के साथ टेंगल फ्री केबल है। यहाँ पे प्रीमियम बियर्ड केबल है, ऑक्स केबल देख सकते हो। यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है, आप लोग पॉज करके पढ़ सकते हो। इसका ओरिजिनल MRP 599 रुपीज़ है। चलिए इसको देखते हैं ओपन करके कैसे होता है ये प्रोडक्ट। कहाँ से ओपन होता है ये चलिए देखते हैं कट करके। बहुत ही अच्छी पैकेजिंग के साथ आया है ये प्रोडक्ट। इसके साइड में रखते हैं। इसके अंदर कुछ है देख सकते हो। ये है केबल देख सकते हो। ये है गोल्ड प्लेटेड, यहाँ पे लोगो दिया हुआ। वायर की क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, देख सकते हो। बहुत ही ग्लेस कर रहा है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट ये। ओके दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ को चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर आएंगे दूसरे वीडियो के साथ। टिल देन बाय।